जाता है कि मौसम का बदलाव सबसे पहले हमारे ह्यूमन सिस्टम को प्रभावित करता है, क्योंकि अगर हमारा ह्यूमन सिस्टम कमजोर हो तो इससे हम किसी भी बीमारी से बहुत जल्द ग्रसित हो जाते हैं। लेकिन अगर हमारा पाचन तंत्र मजबूत हो तो हम किसी भी बीमारियों से जल्दी ग्रसित नहीं होते, यानी हम बीमारियों से बचे रहते हैं। हालांकि सर्दियों के मौसम की शुरुआत हो चुकी है, जिसमें अधिकतर लोग सर्दी जुकाम और कफ की समस्या से परेशान नजर आते हैं। कहा भी जाता है कि इस मौसम में अगर आपने अपनी सेहत का खास ख्याल नहीं रखा तो इससे आपकी तबीयत बिगड़नी शुरू हो जाती है और आप बीमारियों की चपेट में आसानी से आ जाते हैं। लेकिन अगर आप चाहते हैं कि आप कफ की समस्या से दूरी बनाए रखें तो इसके लिए आप ये नुस्खा अपना सकते हैं। ये नुस्खा बेहद ही घरेलू होता है, साथ ही काफी औषधीय भी होता है। जी हाँ, आपको बता दें कि इसके लिए आप रोजाना सुबह के समय करीबन आधे चम्मच के बराबर पिसी हुई काली मिर्च को लें। साथ ही आप इसके साथ 1 चम्मच के बराबर शहद को लेना ना भूलें और करीबन 1 मिनट तक इन दोनों को मिलाकर इसे गुनगुना करें और इसका सेवन करें। ऐसा करने से आप कफ की समस्या से निजात पा लेते हैं। आपको बता दें कि आपको ये उपाय 3 हफ्ते तक लगातार करना होगा, तभी आपको फायदा नजर आता है। क्यूरेन हेल्थ डेस्क से तानी की रिपोर्ट।